क्या करें अगर फीवर और कफ से आपको आराम ना मिले? बहुत सिंपल सा उपाय है। पहले तो मेडिसिन डॉक्टर की बताई हुई हैं, उनको प्रॉपर टाइम पर लेना शुरू करें और साथ ही साथ आप एक बहुत ही स्विच वर्ड जो कि मैं आपको देने वाला हूं 37932299, ध्यान रहे 37932299। इस स्विच नंबर को आप अपने लेफ्ट हैंड के रिस्ट पर लिखें और इसका जाप करें। आपको सर्दी जुकाम फीवर से बहुत जल्द आराम मिल जाएगा।